सो हेलो गाइस, वेलकम टू टेक कॉस्मोस। मैं हूं फरहान और अब यार हम लोग देखने वाले 30,000 का पीसी बिल। सो भैया हमें पूरा बताइए। 30,000 का पीसी ऑफिस वर्क, नॉर्मल एडिटिंग और नॉर्मल गेमिंग के लिए i5 11 जनरेशन में इसमें यूज किया हुआ है। 2GB DDR5 ग्राफिक कार्ड यूज किया हुआ है। 16GB के 8 के 2 रैम हमने यूज की हुई है। थर्मल टेक 450 वाट पावर सप्लाई यूज किया हुआ है। 610 आसूस का मदरबोर्ड यूज किया है और 500GB NVMe SSD यूज की हुई है। इसमें 4 कोर 8 थ्रेड्स एंड इसकी जो क्लॉक स्पीड 4.8 गीगाहर्ट्ज तक है और 10 नैनोमीटर है। ये अपना नॉर्मल ग्राफिक कार्ड बोल सकते हो। 3200 मेगाहर्ट्ज की अपने को रैम मिल रही है इसमें और NVMe की SSD मिल रही है। और जी मदरबोर्ड देख रहे हैं ना, ये आसूस का है। इसमें MSI मत जाओ, आसूस में जाओ। क्वालिटी वाइज 2 M.2 स्लॉट मिल जाए, 2 रैम स्लॉट मिल जाए, एक ग्राफिक कार्ड स्लॉट मिल जाए, एक छोटा वाला स्लॉट मिल जाए और 8GB हेडर भी है। HDMI DVI VGA USB 3.0 2.0 ऑलमोस्ट आपको सब कुछ मिलते हैं। और प्रोडक्ट की 3 years वारंटी रिप्लेसमेंट